जब एक बैम्बू को काटा जाता है तो नॉर्मली उससे पानी निकलता है, लेकिन आप चाहो तो उसमें से वाइन भी निकाल सकते हो। बताता हूँ कैसे। दरअसल ये एक ट्रेडिशनल टेक्निक है जिसमें पहले किसी जवान बैम्बू में इंजेक्शन की मदद से राइस वाइन को इंजेक्ट कर दिया जाता है और फिर इंजेक्शन साइट को सील कर देते हैं, जिसके बाद अगले 1-1.5 साल तक बैम्बू बड़ा होता रहता है और अंदर की वाइन बैम्बू के न्यूट्रिएंट्स चूस कर और ज्यादा टेस्टी और स्ट्रॉन्ग बन जाती है। फिर जब ऐसे बैम्बू को काटा जाता है तो अंदर से ये बैम्बू वाइन बाहर आने लगती है।